तो गाइस अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है, कराची में पहले के मुताबिक कुछ दिनों के मुताबिक कराची में आज गर्मी का राज है, जिसकी एक अहम वजह दादू और हैदराबाद की करीब एक सर्कुलेशन है। और मैं अगर आपको एक बात बताता चलूँ, 7वें स्पेल की मानसून का 7वां स्पेल कराची में हफ्ते बाशमूल कराची में जो है हफ्ते या इतवार को दाखिल हो सकता है, जिससे कराची में बशमूल सिंध और कराची दोनों में गरज चमक के साथ तूफ़ानी बारिश के इम्कानात मौजूद हैं, जिसकी एक अहम वजह है कि ये सर्कुलेशन पूरा कराची को हिट कर सकता है, जिसकी वजह से कराची में शदीद गरज चमक के साथ तेज़ बारिश और कई इलाकों में मूसलाधार और कई इलाकों में तूफ़ानी बारिश हो सकती है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें कि आने वाले वक्तों की सूरत हाल से आपको आकर दिया जाए। और अगर मैं आपको विंड मोड भी दिखाता चलूँ, जो गर्मी की असल वजह है वो दादू और बदीन की तरफ मौजूद एक सर्कुलेशन है। अल्लाह हाफ़िज़।